हेलो दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूं कि आप Vivo T2 Pro 5G में रिंगटोन कैसे चेंज कर सकते हैं। तो चलिए देखिए, सबसे पहले आपको सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाने के बाद आपको दिखेगा साउंड एंड वाइब्रेशन, यहाँ पर आपको टैप करना है और इसमें आप देखेंगे तो रिंगटोन मिल जाएंगी आपको। यहाँ पर देखिए लिखा है फ़ोन रिंगटोन, तो फ़ोन रिंगटोन पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर जो भी आपको रिंगटोन चाहिए हो वो आप यहाँ पर लगा सकते हैं। अभी यहाँ पर वॉल्यूम कम है, इसको ओपन करते हैं, दिखाते हैं आपको। ये देखिए, जो भी आप रिंगटोन चाहें वो आप चेंज कर सकते हैं। ये सेट हो चुकी है, आपको बैक जाना है, बस आपकी रिंगटोन जो है वो सेट हो चुकी है।